घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में खांसी और बलगम को जड़ से खत्म करने का बहुत ही उत्तम किस्म का और बहुत आसान नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, खांसी एक बहुत ही ज्यादा परेशान करने वाली और बाधित करने वाली दर्दनाक बीमारी है। ये हमारी नींद को बर्बाद कर सकती है और दोस्तों कई जगहों पर हमें ज्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, जहां पर जोर से बात करना तक भी मना होता है, जैसे हमारा ऑफिस होता है। तो ऐसी स्थिति में हम में से ज्यादातर लोग दवा की दुकान की ओर भागते हैं और कुछ दवाइयां उपयोग करते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं जब हमारे घर पर इस रोग का बहुत ही अच्छा और गजब का समाधान है? क्या आपको गले और छाती में कुछ जमा हुआ सा महसूस हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ और लगातार छींकें आ रही हैं? दोस्तों, ये सारे लक्षण बलगम जमा होने के होते हैं। साथ ही नाक बहना और बुखार आना इस समस्या के प्रमुख लक्षण हैं। बलगम हालांकि खतरनाक नहीं होता, लेकिन अगर ये लंबे वक्त तक चला रहे तो इससे आपको सांस संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे अस्थमा। और बलगम जमने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी जुकाम, फ्लू, वायरस और वायरल इन्फेक्शन, साइनस और स्मोकिंग। इन वजहों से हमारे छाती में कफ जम जाता है और खांसी लंबे समय तक चलती रहती है और ठीक होने का नाम नहीं लेती है। आज हम आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताएंगे जिससे आपके छाती की बलगम और खांसी का नामो निशान मिट जाएगा। दोस्तों, तो ये जो दवाई है जो आज हम आपको बता रहे हैं, ये एलोपैथिक से कहीं लाख जगह अच्छी है। आपके पास इस समस्या का समाधान है और वो भी आयुर्वेद में। दोस्तों, आज के लिए खांसी और कफ को दूर करने का एक बहुत ही उत्तम उपाय हम आपको बता रहे हैं और ये उपाय बहुत टेस्टी भी है। आप आधा किलो के करीब गाजर ले आएं और उसको छील कर साफ कर लें इस तरह से। और इसके साथ आपको चाहिए शहद, करीब 4 चम्मच शहद चाहिए आपको। अब देखते हैं इसको बनाने की विधि। सबसे पहले गाजर को साफ करके इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अब गाजर को पानी में डालकर थोड़ी देर के लिए उबालें ताकि ये मुलायम हो जाए। गाजर को जिस पानी में आप उबालेंगे उस पानी को संभाल कर रखें। दोस्तों, अब गाजरों को ब्लेंडर में डालकर अच्छे से ब्लेंड कर लें और गाजर के पानी में शहद मिलाकर, पानी वही लेना है जिसमें आपने गाजर उबाली है, उस पानी में थोड़ा सा शहद मिलाकर, यानी 4 चम्मच शहद मिलाकर जो ब्लेंड की हुई गाजर है उसमें आप इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। आपकी दवा तैयार है। अब इस मिश्रण को ठंडी जगह पर रख लें, 8 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड के तापमान पर। दोस्तों, अब करना यह है आपको कि हर रोज दिन में 3-4 चम्मच आप इसमें से खा लिया करें। इसका सेवन करते रहें। 1 से 2 दिन के अंदर ही आपको बहुत ज्यादा फर्क नजर आएगा। और यदि आपने 1 हफ्ते तक इसको इस्तेमाल कर लिया तो दोस्तों यकीन मानिए कि खांसी और छाती का बलगम जड़ से नामो निशान मिट जाएगा उसका। दोस्तों, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आप शहद लेंगे वो अच्छी किस्म का होना चाहिए, शुद्ध शहद होना चाहिए। जरूरी नहीं कि आप डाबर का लें या पतंजलि का लें। आपके पास यदि शुद्ध शहद है तो दोस्तों इससे बढ़िया कोई बात नहीं हो सकती है। शुद्ध शहद इसमें होना जरूरी है, अन्यथा आपको फायदा इसका नजर नहीं आएगा। शहद बहुत इंपॉर्टेंट है और इस नुस्खे के साइड इफेक्ट बिल्कुल नहीं है। ये एलोपैथिक दवाओं की तरह नहीं है कि आपने खाया और कुछ दूसरी बीमारी हो गई। ये बहुत ही नेचुरल और बहुत ही गजब का नुस्खा है। देखने में मामूली सा लग सकता है, लेकिन दोस्तों ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। ये बहुत टेस्टी भी है। आप इसको बनाकर रख लें 1 हफ्ते के लिए। आप यदि बीच में चाहें तो दोबारा बना सकते हैं। 2-3 दिन के लिए बनाकर रख सकते हैं। 8 से 10 डिग्री के टेम्परेचर पर आप इसको रखिए और स्टोर करके रखिए। फ्रिज में रख सकते हैं इसको, और इसको थोड़ा थोड़ा 3 से 4 चम्मच तक हर रोज खाएं। फिर देखिए दोस्तों इसका कमाल
किसी भी तरह की पुरानी से पुरानी खांसी भी और छाती में जमा हुआ कितना भी पुराना बलगम हो वो सब दूर हो जाएगा और आप बिल्कुल इससे छुटकारा पा जाएंगे, इस प्रॉब्लम से, इस बीमारी से। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और हमारा ये नुस्खा बताया हुआ अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।